हे वेलकम बैक गाइस यार, स्वागत है आपका बिंदास फन जोन में। मैं हूं आपका दोस्त और वापस आ चुका हूं मैं एक और ख़तरनाक गेमिंग एप्लीकेशन के साथ। जी हां, आज मैं आपके लिए सिटी रेसिंग 3D गेम लेके आया हूं। जी हां, काफ़ी एक ख़तरनाक ग्राफिक्स वाला रेसिंग गेम है, मल्टीप्लेयर सिंगल प्लेयर, काफ़ी ख़तरनाक गेम है। तो इस गेम के बारे में सारी चीज़ें आपको वीडियो में बताऊँगा, कैसे डाउनलोड करना है, कैसे खेलना है, सारी चीज़ें। तो आपको इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आपको वीडियो को लाइक और शेयर कर देना है, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, क्योंकि मैं ऐसे ही दिन में 2 से 3 एप्लीकेशंस का रिव्यू लाते रहते हैं। काफ़ी खतरनाक वीडियोस होती हैं हमारी, आपको पसंद आएगी। तो चलिए आज की इस गेम सिटी रेसिंग 3D के बारे में सारी चीज़ें बताते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की इस वीडियो में हम जिस ऐप के बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है सिटी रेसिंग 3D, जो कि 3D गेम्स कंपनी के द्वारा बनाया गया है। इसकी 4.4 की रेटिंग और 50 मिलियन प्लस डाउनलोड्स। नीचे कुछ फीचर्स हैं। 57 MB का ये एप्लीकेशन है। जी हाँ, मात्र 57 MB का। तो आप इसे किसी भी फ़ोन में कितने भी GB के रैम में खेल सकते हैं, वो काफ़ी स्मूथली, काफ़ी खतरनाक ग्राफिक्स में। तो आपको इस ऐप को इंस्टॉल करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में, या फिर आप प्ले स्टोर पर जाकर सर्च करेंगे सिटी रेसिंग 3D। उसके बाद वहाँ पे आपको मिल जाएगा, आपको वहाँ से डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद आपको ओपन पे टैप करना होगा। ओपन पे जैसे ही टैप करेंगे आपके फ़ोन का स्क्रीन हो जाएगा रोटेट, और ये गेम होने लग जाएगा लोड। और काफ़ी सिंपल इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। वो 2-3 कार नज़र आएंगे, स्टार्ट का ऑप्शन और सेटिंग्स वगैरह। तो सबसे पहले मैं आपको सेटिंग्स बता देता हूँ। ऑप्शन पे जैसे ही आपको यहाँ पे ग्राफिक्स को हाई या लो रखना चाहते हैं वो आप सेट कर सकते हैं। मोशन ब्लर या फिर ऑन या फिल्म मोड ऑन ऑफ रखना चाहते हैं। साउंड इफेक्ट्स ऑन रखना चाहते हैं, म्यूज़िक ऑन रखना चाहते हैं, या फिर साउंड कितना रखना चाहते हैं, वो सब सारी चीज़ें यहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हैं। अपने हिसाब से ऑफ रखना चाहे तो ऑफ भी रख सकते हैं। हेल्प या फिर कंट्रोल में आप स्क्रीन को टिल्ट करके करना चाहते हैं या फिर उंगलियों से करना चाहते हैं। वाइब्रेशन ऑन और ऑफ क्या करना चाहते हैं, सेंसिटिविटी कितना रखना चाहते हैं, सारी चीज़ें ये सब आप खुद से मैनेज कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छी बातें हैं इस गेम के बारे में कि आप सब कुछ खुद से मैनेज करेंगे। तो सेटिंग्स मैंने आपको बता दिया। रैंकिंग में इस गेम में आपका क्या रैंक है वो दिखेगा। आप कितने रैंक पे हैं ये भी काफ़ी अच्छे से बताया जाता है कि आपका किस ना सिटी में कितना रैंक है। सारी चीज़ें आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। जैसे बहुत सारी सिटीज़ हैं तो आप यहाँ पे इसे अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। और ये और भी इसके गेम है, इसमें रेटिंग दे सकते हैं, सारी चीज़ें यहाँ पे और ऑप्शन ये सब हो गया। तो ये सब सिंपल, एकदम सिंपल ईजी टू यूज़ इंटरफेस है। तो ये सब आप खुद से खुद समझ भी सकते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पे एक और यहाँ पे देख सकते हैं कि ट्विटर, फेसबुक स्पेस रन, यहाँ पे जहाँ भी शेयर करना चाहे इस कंपनी की और भी गेम्स हैं उसे भी आप चाहे तो ट्राई कर सकते हैं, या फिर आप इसी गेम को खेल सकते हैं। अगर आपको मतलब केवल रेसिंग में इंटरेस्ट है तो इसी गेम को ट्राई करिए। अगर आपको ये गेम बहुत अच्छा लगता है तो इस कंपनी की और भी बहुत सारे गेम्स हैं, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे रेस, स्पेस रेसिंग, बहुत टाइप्स के गेम हैं, तो उन्हें भी आप ट्राई कर सकते हैं। खैर अब इस गेम को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट पे जैसे ही आप टैप करेंगे आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस नज़र आ जाएगा। आपके सामने एक कार आ जाएगा। पहले गेम खेलने के बाद आपको 3000 कॉइन्स मिलेंगे और एक कार आप अनलॉक कर जाएंगे। उस कॉइन से आपको फ्री में वो अनलॉक हो जाएगा। तो उसका आप कलर वगैरह पेंटिंग पे जाकर चेंज कर सकते हैं, लेकिन अभी फिलहाल आपको सब लॉक्ड मिलेगा। वैसे देख सकते हैं आपको टैप करके दिखा दे रहा हूँ, कलर वगैरह चेंज हो रहा है, लेकिन वो सभी आपको लॉक्ड मिलेगा। तो वो सब आप कर नहीं सकते हैं, तो उसे हमें अभी करना है नहीं, तो हमारे पास तो है ही नहीं। हमें खरीदने का ऑप्शन आ जाएगा। आप यहाँ पे चाहे तो खरीद भी सकते हैं डायमंड्स को पे करके, लेकिन हमारे पास है नहीं तो हम इसे छोड़ देते हैं। हमें इस टाइप से अपग्रेड कर सकते हैं। अपग्रेड पे जाने के बाद यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं, तो ये कॉइन से अपग्रेड कर सकते हैं। मैंने अपग्रेड करके रखा है। देखते हैं 296 मेरे पास बहुत सारे कॉइन्स थे, तो मैंने आप अच्छे से अपग्रेड कर लिया है। यहाँ फुल अपग्रेड करने के लिए आपको 5 डायमंड्स लगेंगे। तो अगर आपके पास पैसे हैं तो आप खरीद के फुल अपग्रेड भी कर सकते हैं, लेकिन हमें नहीं करना था तो हमने उससे इग्नोर मार दिया है। तो इस तरीके से स्टार्ट फिर से आपको टैप करना होगा। उसके बाद आपके सामने जो कार नज़र आ जाएगा उसे आपको यहाँ पे टैप कर लेना होगा। यहाँ पे कुछ ऐड्स आ रहे हैं, मैं उसे क्लोज़ कर देता हूँ। उसके नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा कैरियर करके, आपको कैरियर पे टैप करना होगा। कैरियर पे जैसे ही आप टैप करेंगे यहाँ पे आपको सबसे पहले एक एमेच्योर करके मिलेगा। एमेच्योर में आपको क्लासिक लंदन और क्लासिक शिकागो, सबसे पहले आपको क्लासिक लंदन मिलेगा। उसमें जीतने के बाद आपको क्लासिक शिकागो मिलेगा। जैसे मैंने क्लासिक लंदन जीत लिया, उसके बाद क्लासिक शिकागो मुझे मिला है। तो आपको पहले सबसे पहले लंदन मिलेगा, तो मैं उसे ही बताता हूँ। लंदन पे टैप करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे टच टू स्टार्ट मिलेगा। जैसे ही आप टच कर देंगे आपका गेम स्टार्ट हो जाएगा। टच कर देते हैं हम, टच करते हैं लंदन क्लासिक लिखा हुआ आ जाएगा, जो भी नाम होगा वो नाम आ जाएगा। उसके बाद गेम 3, 2, 1 होने लगेगा और आपका गेम लोड हो जाएगा। उसके बाद आप यहाँ पे जैसे चाहें उसे कंट्रोल कर सकते हैं, लेफ़्ट राइट जो भी चाहे वो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। बस आप इस गेम में स्पीड खुद ब खुद आपके कार का बढ़ता जाएगा। आपको बस कंट्रोल करना होगा, लेफ़्ट राइट क्या है वो खुद आपको कंट्रोल करना होगा। जैसे मैं आप वीडियो बनाने में अच्छे से नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन आप कर पाएंगे खेलते वक्त, काफ़ी अच्छे से ईजिली कंट्रोल हो जाती है। और ब्रेक दबाने के लिए देखते हैं कि ब्रेक लगाते हैं यहाँ पे स्पीड काफ़ी कम हो जाएगा। देख सकते हैं 0 पे पहुँच चुका है। इसी टाइप से आप कंट्रोल कर पाएंगे सारी चीज़ें। और यहाँ पे एक होता है एनर्जी ड्रिंक। जैसे देखिए एनर्जी ड्रिंक देंगे तो देखिए काफ़ी स्पीड में भाग गया खुद ब खुद। देख सकते हैं 1 से 2 सेकंड के अंदर ये 200 प्लस 250 किलोमीटर पर सेकंड पे चला गया। तो इस तरीके से आप भी काफ़ी अच्छे से इस रेस को खेल सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं।
तो मैंने आपको बता दिया कैसे खेलना, क्या सारी चीज़ें आपको बता दी। तो मुझे आशा है कि आपको वीडियो और एप्लीकेशन दोनों पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर दोनों कर देना। हमारे चैनल पर नए हो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना, क्योंकि ऐसे ही हम एप्लीकेशंस और रेसिंग का रिव्यूज़ लाते रहते हैं आपके लिए काफ़ी मेहनत करके। तो आप हमें सपोर्ट करिए, हम आपको भी सपोर्ट करेंगे आगे चल के। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। टिल देन थैंक यू।